नमस्ते दोस्तों, मैं बिमल कुमार आप सबका फिर से स्वागत करते हैं। हमने आपसे एक वादा किया था। वादा ये था कि हर मंगलवार को हम आपको कुमार नयन जी से मिलवाएंगे। कुमार नयन वही जो गज़लकार हैं, जो गज़लें लिखते हैं, और आपने पिछले सप्ताह उनकी गज़लें सुनी भी थी। तो आइए हम फिर कुछ और गज़लें सुनते हैं कुमार नयन की। ज़िंदगी के जितने रंग हैं उन सभी को मिलाकर गज़ल बनती है। गज़ल मोहब्बत है, गज़ल अखलाक है, गज़ल संघर्ष है, जद्दोजहद है, गज़ल बगावत है, गज़ल इनकलाब है, गज़ल हर वो ज़िंदगी का रंग है जिससे ज़िंदगी बेहतर बनती है, जिससे ये पूरा समाज बेहतर बनता है, जिससे इंसानियत ज़िंदा रहती है। और गज़ल दिल से कही जाती है, गज़ल दिमाग से नहीं कही जाती, गज़ल दिल से कही जाती है। और दिल की बात मोहब्बत की बात होती है, दिल की बात जद्दोजहद की बात होती है, बगावत की बात होती है, इनकलाब की बात होती है, और दिल की बात सच्ची बात होती है। इसलिए गज़ल सभी सिंफों में अपना एक अलग मुकाम रखती है। पेश कर रहा हूँ अपनी गज़ल। तारों भरी है रात गज़ल कह रहा हूँ मैं, तारों भरी है रात गज़ल कह रहा हूँ मैं, रोशन है कायनात गज़ल कह रहा हूँ मैं, तारों भरी है रात गज़ल कह रहा हूँ मैं, रोशन है कायनात गज़ल कह रहा हूँ मैं। अहले जहाँ सुनो, अहले जहाँ सुनो कि तुम्हें आज दर्द से, अहले जहाँ सुनो कि तुम्हें आज दर्द से, मिल जाएगी निजात गज़ल कह रहा हूँ मैं, मिल जाएगी निजात गज़ल कह रहा हूँ मैं। और गज़ल का अगला शेर समाप्त फरमाइए कि कुछ देर भूल जाओ ना, कुछ देर भूल जाओ ना हर बात अक्ल की, कुछ देर भूल जाओ ना हर बात अक्ल की, होगी दिलों की बात गज़ल कह रहा हूँ मैं, होगी दिलों की बात गज़ल कह रहा हूँ मैं। और ये शेर समाप्त फरमाएं कि आए हैं मुद्दतों पे तो आँखों में अश्क आज, आए हैं मुद्दतों पे तो, आए हैं मुद्दतों पे तो आँखों में अश्क आज, धुलने दो ये हयात गज़ल कह रहा हूँ मैं, धुलने दो ये हयात गज़ल कह रहा हूँ मैं। अब बिछ जाएगी दिलों में तुम्हारे खुदा कसम, बिछ जाएगी दिलों में तुम्हारे खुदा कसम, बिछ जाएगी दिलों में तुम्हारे खुदा कसम, एहसास की बिसात गज़ल कह रहा हूँ मैं, एहसास की बिसात गज़ल कह रहा हूँ मैं। और अगला शेर देखिए कि मुमकिन नहीं कि खून जिगर हो न पाए आज, मुमकिन नहीं कि खून जिगर हो न पाए आज, मुमकिन नहीं कि खून जिगर हो न पाए आज, होगी ये वारदात गज़ल कह रहा हूँ मैं, होगी ये वारदात गज़ल कह रहा हूँ मैं। और आखिरी शेर समाप्त फरमाएं कि तुम ज़िंदगी की जंग में जीतोगे तो मगर, तुम ज़िंदगी की जंग में, तुम ज़िंदगी की जंग में जीतोगे तो मगर, होगा न कोई मात गज़ल कह रहा हूँ मैं, होगा न कोई मात गज़ल कह रहा हूँ मैं, तारों भरी है रात गज़ल कह रहा हूँ मैं, रोशन है कायनात गज़ल कह रहा हूँ मैं। गज़ल का मतलब पेश कर रहा हूँ। रगों में चीखते नारे लहू सा चलते हैं, रगों में चीखते नारे लहू सा चलते हैं, मेरे जिगर में हज़ारों जुलूस पलते हैं, रगों में चीखते नारे लहू सा चलते हैं, मेरे जिगर में हज़ारों जुलूस पलते हैं। और शेर अर्ज कर रहा हूँ कि सदी की आग का अंदाज़ा क्या लगाओगे, सदी की आग का अंदाज़ा क्या लगाओगे, सदी की आग का अंदाज़ा क्या लगाओगे, फ़कत ये जिस्म नहीं साए भी पिघलते हैं, फ़कत ये जिस्म नहीं साए भी पिघलते हैं। और ये शेर समाप्त फरमाएं कि बहार भी न गुलों को खिला सके शायद,
बहार भी ना गुलों को खिला सके शायद, बहार भी ना गुलों को खिला सके शायद, यहाँ दरख्त फजा में धुआं उगलते हैं, यहाँ दरख्त फजा में धुआं उगलते हैं, और उठा है दर्द तो होने दो जिंदगी रोशन, उठा है दर्द तो होने दो, उठा है दर्द तो होने दो जिंदगी रोशन, चिराग़े ज़ख्म कहाँ रोज़ रोज़ जलते हैं, चिराग़े ज़ख्म कहाँ रोज़ रोज़ जलते हैं। और अगला शेर समाप्त फरमाएं कि कोई नहीं है नया कुछ भी सोचने वाला, कोई नहीं है नया कुछ भी सोचने वाला, यहाँ ढले हुए सांचे में लोग ढलते हैं, यहाँ ढले हुए सांचे में लोग ढलते हैं। और अगला शेर देखिए कि पता न था कि ज़माने का रंग यूं होगा, पता न था कि ज़माने का रंग यूं होगा, हमारे खून के रिश्ते भी अब बदलते हैं, हमारे खून के रिश्ते भी अब बदलते हैं, सितमगरों की सियासत ठठा के हंसती है, सितमगरों की सियासत ठठा के हंसती है, घरों से खौफ ज़्यादा लोग जब निकलते हैं, रगों में चीखते नारे लहू सा चलते हैं, मेरे जिगर में हजारों जुलूस पलते हैं, जिंदगी का हिसाब रखता हूँ, अपने हक में जवाब रखता हूँ, और शेर देखिए कि मेरी आँखों को तो पढ़े कोई, मैं भी दिल में किताब रखता हूँ, और ये शेर देखिए, सोच कर चुप हूँ कुछ सवालों पर, वरना मैं भी जवाब रखता हूँ, नींद आती नहीं है पहले सी जब से आँखों में ख्वाब रखता हूँ नींद आती नहीं है पहले सी, जब से आँखों में ख्वाब रखता हूँ। और मुझसे बेहतर लगो इसी खातिर करके खुद को ख़राब रखता हूँ। और ये शेर समाप्त फरमाइए कि मुझसे मत पूछिए कि क्यों कब से मैं ये सूखा गुलाब रखता हूँ। और आखिरी शेर इस गज़ल का समाप्त फरमाएं, आग नफ़रत की जल न पाएगी, प्यार का दिल में आग रखता हूँ, जिंदगी का हिसाब रखता हूँ, अपने हक में अजाब रखता हूँ। गज़ल का मतलब समाप्त फरमाएं कि वो हुआ जिसका नहीं इम्कान था, मेरा कातिल ही मेरा मेहमान था, वो हुआ जिसका नहीं इम्कान था, मेरा कातिल ही मेरा मेहमान था, सिर्फ हिंदू और मुस्लिम थे वहाँ, कैसे बचता तू जो एक इंसान था। और अगला शेर समाप्त फरमाएं, कत्ल जिस काफिर का तूने कल किया, क्या पता तुझको तेरा रहमान था,
क्या पता तुझको तेरा रहमान था। और ये शेर समाप्त फरमाए, क्या मैं कहता हा हा ही था जहां, क्या मैं कहता हा हा ही था जहां, क्या मैं कहता हा हा ही था जहां, गम मेरे अफसाने का उन्वान था, गम मेरे अफसाने का उन्वान था, क्या मैं कहता हा हा ही था जहां, गम मेरे अफसाने का उन्वान था। हमला आवर असलहों से लैस थे, हमला आवर असलहों से लैस थे मेरे हाथों में मेरा दीवान था। हमला आवर असलहों से लैस थे, मेरे हाथों में मेरा दीवान था। आखिरी शेर समाप्त फरमाए कि प्यार की बस्ती अजब इक थी जहां, प्यार की बस्ती अजब इक थी जहां, प्यार की बस्ती अजब इक थी जहां, मजहबों से हर कोई अनजान था। प्यार की बस्ती अजब इक थी जहां, मजहबों से हर कोई अनजान था। जनमित्र के मित्रों को शुक्रिया अदा करते हुए मैं गज़ल का मतलब पेश कर रहा हूँ। खौलते पानी में डाला जाएगा यूं हमें धोया खंगाला जाएगा। और लूटने में लड़ पड़े आपस में हम इस तरह सिक्का उछाला जाएगा। और फिर मेरी मजबूरियों का देखना दूसरा मतलब निकाला जाएगा। और एक मजहब के बताओ नाम पर तख्त को कितना संभाला जाएगा। कुछ अंधेरा हम भी लेकर घर चलें तब कहीं घर घर उजाला जाएगा। और ये शेर समाप्त फरमाए कि मुझ पे चलती हैं हथौड़ी छेनिया मुझ में कोई अक्स ढाला जाएगा। और ये शेर देखिए कि फिर हमारी जिंदगी का फैसला कल के जैसा कल पिटाला जाएगा। और आखिरी शेर इस गज़ल का पेश कर रहा हूँ कि बकरियों गायों को लेकर चल नयन। मक्ता का शेर है ये, बकरियों गायों को लेकर चल नयन, अब यहाँ बाघों को पाला जाएगा। बकरियों गायों को लेकर चल नयन, अब यहाँ बाघों को पाला जाएगा। खौलते पानी में डाला जाएगा, यूं हमें धोया खंगाला जाएगा। खून से तर शरीर जिंदा है, मेरा जख्मी जमीर जिंदा है। वहां पाखंड चल नहीं सकता जहां कोई कबीर जिंदा है। और ये शेर देखिए कि है हुकूमत तो मुफलिसों की मगर मुल्क का हर अमीर जिंदा है। और ये शेर देखिए कि एक पियादा हो
एक प्यादा हो, शतरंज की बात है, एक प्यादा हो जब तलक जिंदा तो समझना वजीर जिंदा है, तो समझना वजीर जिंदा है। एक प्यादा हो जब तलक जिंदा तो समझना वजीर जिंदा है। और ये शेर कि कोई इससे बड़ी तो खींचे अब, कोई कोई इससे बड़ी तो खींचे अब, कोई इससे बड़ी तो खींचे अब, मेरी छोटी लकीर जिंदा है, मेरी छोटी लकीर जिंदा है, कोई इससे बड़ी तो खींचे अब, मेरी छोटी लकीर जिंदा है। और अगला शेर समाप्त फरमाइए कि तेरी दुनिया में मर गई होगी, तेरी दुनिया में मर गई होगी, तेरी दुनिया में मर गई होगी, मेरी दुनिया में हीर जिंदा है, मेरी दुनिया में हीर जिंदा है, तेरी दुनिया में मर गई होगी, मेरी दुनिया में हीर जिंदा है। और आखिरी शेर इस गज़ल का समाप्त फरमाएं कि पूछियो मत फराक गालिब को, पूछियो मत फराक गालिब को, मेरी गज़लों में मीर जिंदा है, मेरी गज़लों में मीर जिंदा है, पूछियो मत फराक गालिब को, मेरी गज़लों में मीर जिंदा है। मुख्तलिफ लोगों से मिलना, मुख्तलिफ लोगों से मिलना उम्र भर अच्छा लगा, मुझको सचमुच मेरा होना दर बदर अच्छा लगा। मुख्तलिफ लोगों से मिलना उम्र भर अच्छा लगा, मुझको सचमुच मेरा होना दर बदर अच्छा लगा। और शेर देखिए, दूर तक मंजिल न कोई मरहला इस राह में, दूर तक मंजिल न कोई मरहला इस राह में, दूर तक मंजिल न कोई मरहला इस राह में, मील का पत्थर नहीं फिर भी सफ़र अच्छा लगा, मील का पत्थर नहीं फिर भी सफ़र अच्छा लगा। रूह पर तो रंग कोई दूसरा चढ़ता नहीं, रूह पर तो रंग कोई दूसरा चढ़ता नहीं, रूह पर तो रंग कोई दूसरा चढ़ता नहीं, जब कभी मेरा हुआ खूने जिगर अच्छा लगा, जब कभी मेरा हुआ खूने जिगर अच्छा लगा। कि आपने भी फाड़ डाली अपनी सारी अर्जियाँ, आपने भी फाड़ डाली अपनी सारी अर्जियाँ, आप भी खुददार हैं यह जानकर अच्छा लगा, आप भी खुददार हैं यह जानकर अच्छा लगा। आपने भी फाड़ डाली अपनी सारी अर्जियाँ, आप भी खुददार हैं यह जानकर अच्छा लगा। कि मेरी तारीफ तो फिर खोलते मेरी किताब, कि मेरी तारीफ तो फिर खोलते मेरी किताब, क्यों नहीं मुझको पढ़ा मैं था अगर अच्छा लगा, क्यों नहीं मुझको पढ़ा मैं था अगर अच्छा लगा। आपको कहना मुझे सुनना, आपको कहना मुझे सुनना था आगे भी मगर, आपको कहना मुझे सुनना था आगे भी मगर, गम के अफसाने का होना मुख्तसर अच्छा लगा, गम के अफसाने का होना मुख्तसर अच्छा लगा। है वही दीवारों दर आंगन वही बिस्तर वही, है वही दीवारों दर आंगन वही बिस्तर वही, शख्स एक आया तो मुद्दत बाद घर अच्छा लगा, शख्स एक आया तो मुद्दत बाद घर अच्छा लगा। और आखिरी शेर देखिए कि दिल की गहराई से जब सोचा तो मुझको माँ कसम, दिल की गहराई से जब सोचा तो मुझको माँ कसम, मेरे दुश्मन का मेरे दिल पर असर अच्छा लगा, मेरे दुश्मन का मेरे दिल पर असर अच्छा लगा। मुख्तलिफ लोगों से मिलना उम्र भर अच्छा लगा, मुझको सचमुच मेरा होना दर बदर अच्छा लगा। खिलौनों की खातिर मचलते नहीं हैं, खिलौनों की खातिर मचलते नहीं हैं ये बच्चे हैं फिर क्यों उछलते नहीं हैं, खिलौनों की खातिर मचलते नहीं हैं ये बच्चे हैं फिर क्यों उछलते नहीं हैं। मैं निकला हूँ इसका सबब ढूंढने को, मैं निकला हूँ इसका
सबब ढूंढने को, मैं निकला हूं इसका सबब ढूंढने को कि क्यों आजकल दिल पिघलते नहीं हैं, कि क्यों आजकल दिल पिघलते नहीं हैं। मैं निकला हूँ इसका सबब ढूंढने को कि क्यों आजकल दिल पिघलते नहीं हैं। और ये शेर समाप्त फरमाएं कि चलो कुछ सवालों को लोगों से पूछें, चलो चलो कुछ सवालों को, चलो कुछ सवालों को लोगों से पूछें, चलो कुछ सवालों को लोगों से पूछें। किताबों से हल अब निकलते नहीं हैं, किताबों से हल अब निकलते नहीं हैं। और अगला शेर देखिए कि बदल जाएंगे बाप बेटा बिरादर, बदल जाएंगे, बदल जाएंगे बाप बेटा बिरादर, बदल जाएंगे बाप बेटा बिरादर। विचारों के रिश्ते बदलते नहीं हैं, विचारों के रिश्ते बदलते नहीं हैं। और इस शेर पर आपका ख़ास तवज्जो चाहूँगा, पढ़ो पढ़ सको तो इन आँखों को मेरी, पढ़ो पढ़ सको तो इन आँखों को मेरी। अब एहसास लफ्ज़ों में ढलते नहीं हैं, अब एहसास लफ्ज़ों में ढलते नहीं हैं। और ये शेर देखिए कि मुकद्दर नहीं ये कहो ज़िद हमारी, मुकद्दर नहीं, मुकद्दर नहीं, मुकद्दर नहीं ये कहो ज़िद हमारी, मुकद्दर नहीं ये कहो ज़िद हमारी कि हम ठोकरों से संभलते नहीं हैं, कि हम ठोकरों से संभलते नहीं हैं। और आखिरी शेर इस गज़ल का देखिए कि वो मारे थकन के हैं बिस्तर में धंसते, वो मारे थकन के, वो मारे थकन के, वो मारे थकन के हैं बिस्तर में धंसते। सफ़र में जो पैरों से चलते नहीं हैं, सफ़र में जो पैरों से चलते नहीं हैं, वो मारे थकन के हैं बिस्तर में धंसते। सफ़र में जो पैरों से चलते नहीं हैं, खिलौनों की खातिर मचलते नहीं हैं, ये बच्चे हैं फिर क्यों उछलते नहीं हैं, ये बच्चे हैं फिर क्यों उछलते नहीं हैं। गज़ल का मतलब समाप्त फरमाएं, हर सीने की धड़कन चुप है, हर सीने की धड़कन चुप है, इस नगरी का जीवन चुप है, हर सीने की धड़कन चुप है, इस नगरी का जीवन चुप है। और शेर अर्ज कर रहा हूँ कि बात बुढ़ापे की मत सोचो, बात बुढ़ापे की, बात बुढ़ापे की मत सोचो, बात बुढ़ापे की मत सोचो, आज अपाहिज यौवन चुप है, आज अपाहिज यौवन चुप है। और अगला शेर ऐसे हुआ है कि बीच में एक दीवार उठेगी, ख़ास तवज्जो चाहूँगा आपका कि बीच में एक दीवार उठेगी, बीच में एक दीवार उठेगी, सुनकर घर का आंगन चुप है, सुनकर घर का आंगन चुप है, बीच में एक दीवार उठेगी, सुनकर घर का आंगन चुप है। और ये शेर समाप्त फरमाएं कि भूख ने छीनी है चंचलता, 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 गम का मारा बचपन चुप है, गम का मारा बचपन चुप है, भूख ने छीनी है चंचलता, गम का मारा बचपन चुप है। और ये शेर देखिए कि सजनी ने क्या लिख कर भेजा, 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 खत को पढ़कर साजन चुप है, खत को पढ़कर साजन चुप है। और ये शेर देखिए कि जब से बादल ने सूरज से, जब से बादल ने सूरज से, जब से बादल ने सूरज से कर ली साजिश सावन चुप है, कर ली साजिश सावन चुप है। और आखिरी शेर समाप्त फरमाएं कि जुल्म के मारे पूछ रहे हैं, जुल्म के मारे पूछ रहे हैं, जुल्म के मारे पूछ रहे हैं, आखिर क्यों सबका मन चुप है, आखिर क्यों सबका मन चुप है, आखिर क्यों सबका मन चुप है, हर सीने की धड़कन चुप है, इस नगरी का जीवन चुप है, इस नगरी का जीवन चुप है। गजल का मतलब समाप्त फरमाएं, अब यूं निजात गम से जरा पाइए हुजूर, अब यूं निजात गम से ज़रा पाइए हुजूर, अब यूं निजात
गम से जरा पाइए हुजूर, सारे जहां के दर्द को अपनाइए हुजूर, सारे जहां के दर्द को अपनाइए हुजूर। और शेर अर्ज किया है कि पाएंगे इसमें आप भी अपना ही हाले दिल, पाएंगे इसमें आप भी, पाएंगे इसमें आप भी अपना ही हाले दिल। मेरी गजल तो आप कभी गाइए हुजूर, मेरी गजल तो आप कभी गाइए हुजूर। और ये शेर ऐसे हुआ है कि हो जब कभी भी दिल के समंदर को देखना, हो जब कभी भी, हो जब कभी भी दिल के समंदर को देखना, हो जब कभी भी दिल के समंदर को देखना, आंखों की कश्तियों में उतर जाइए हुजूर, आंखों की कश्तियों में उतर जाइए हुजूर। हो जब कभी भी दिल के समंदर को देखना, आंखों की कश्तियों में उतर जाइए हुजूर। और ये शेर समाप्त फरमाए कि क्यों बेचता हूँ रोज लहू अपने जिस्म का, क्यों बेचता हूँ, क्यों बेचता हूँ रोज लहू अपने जिस्म का, क्यों बेचता हूँ रोज लहू अपने जिस्म का। इस पर जबान मेरी न खुलवाइए हुजूर, इस पर जबान मेरी न खुलवाइए हुजूर। और अगला शेर समाप्त फरमाएं कि मुनसिफ भी आपका ये अदालत भी आपकी, मुनसिफ भी आपका, मुनसिफ भी आपका ये अदालत भी आपकी, मुनसिफ भी आपका ये अदालत भी आपकी। मर्जी से फैसला हो जो करवाइए हुजूर, मर्जी से फैसला हो जो करवाइए हुजूर। और ये शेर देखिए कि बस्ती है एक दर्द की नज़दीक आपके, बस्ती है एक, बस्ती है एक दर्द की नज़दीक आपके। बाहर तो अपने घर से कभी आइए हुजूर, बाहर तो अपने घर से कभी आइए हुजूर। और आखिरी शेर इस गज़ल का समाप्त फरमाएं कि हम तो हैं हक परस्त सवाली नहीं कोई, हम तो हैं हक परस्त, हम तो हैं हक परस्त सवाली नहीं कोई, हम तो हैं हक परस्त सवाली नहीं कोई। रहमत की बात कह के न भुलवाइए हुजूर, रहमत की बात कह के न भुलवाइए हुजूर। हम तो हैं हक परस्त सवाली नहीं कोई, रहमत की बात कह के न भुलवाइए हुजूर। अब यूं निजात गम से ज़रा पाइए हुजूर, सारे जहां के दर्द को अपनाइए हुजूर, सारे जहां के दर्द को अपनाइए हुजूर, सारे जहां के दर्द को अपनाइए हुजूर। कि आ गए हैं फैसला करने के दिन, आ गए हैं, आ गए हैं फैसला करने के दिन, आ गए हैं फैसला करने के दिन। झूठ क्या है सच है क्या कहने के दिन, झूठ क्या है सच है क्या कहने के दिन। आ गए हैं फैसला करने के दिन, झूठ क्या है सच है क्या कहने के दिन। उठ चुके हैं, उठ चुके हैं हाथ मजलूमों के अब, लद गए जुल्मों सितम सहने के दिन, लद गए जुल्मों सितम सहने के दिन। आ गए हैं फैसला करने के दिन, कुछ नई तारीख बनने को है अब, कुछ नई तारीख, कुछ नई तारीख बनने को है अब, कुछ रिवायत के भी हैं मिटने के दिन। आ गए हैं फैसला करने के दिन। और ये शेर देखिए, बंद कर दो अब, बंद कर दो अब मसीहों की तलाश, बंद कर दो अब मसीहों की तलाश। आ गए खुद रहनुमा बनने के दिन, आ गए खुद रहनुमा बनने के दिन, आ गए हैं फैसला करने के दिन। कहने सुनने को कहाँ कुछ रह गया, कहने सुनने को, कहने सुनने को कहाँ कुछ रह गया, कहने सुनने को कहाँ कुछ रह गया। माँ कसम अब सिर्फ है करने के दिन, माँ कसम, माँ कसम अब सिर्फ है करने के दिन। आ गए हैं फैसला करने के दिन। और ये शेर देखिए कि आग सीने में बगावत की जला, आग, आग सीने में, आग सीने में बगावत की जला, आग सीने में बगावत की जला। आ गए गुस्से में अब तन्ने के दिन, आ गए गुस्से में अब तन्ने के दिन, आ गए हैं फैसला करने के दिन। जिंदगी अपनी लगा दो दांव पर,
जिंदगी अपनी, जिंदगी अपनी लगा दो दांव पर, जिंदगी अपनी लगा दो दांव पर। आ गए हैं मौत से लड़ने के दिन, आ गए हैं मौत से लड़ने के दिन, आ गए हैं फैसला करने के दिन। झूठ क्या है सच है क्या कहने के दिन, झूठ क्या है सच है क्या कहने के दिन। अगली गजल का मतलब पेश कर रहा हूं कि पैरों से हमें रौंद के जो थे निकल गए, पैरों से हमें रौंद के जो थे निकल गए, पैरों से हमें रौंद के जो थे निकल गए। कुछ दूर चले थे कि वो सारे फिसल गए, कुछ दूर चले थे कि वो सारे फिसल गए। और शेर अर्ज कर रहा हूं, दुनिया को बदलने की कसम खा रहे थे जो, दुनिया को बदलने की, दुनिया को बदलने की कसम खा रहे थे जो, दुनिया को बदलने की कसम खा रहे थे जो, बस अगले ही दिन बात से अपनी बदल गए, बस अगले ही दिन बात से अपनी बदल गए। दुनिया को बदलने की कसम खा रहे थे जो, बस अगले ही दिन बात से अपनी बदल गए। और ये शेर देखिए, सड़कों पे कभी निकले जो मजहब के काफिले, सड़कों पे कभी निकले जो, सड़कों पे कभी निकले जो मजहब के काफिले, दहशत से हमारे तो कलेजे दहल गए, दहशत से हमारे तो कलेजे दहल गए, दहशत से हमारे तो कलेजे दहल गए। सड़कों पे कभी निकले जो मजहब के काफिले, दहशत से हमारे तो कलेजे दहल गए। पहचान अंधेरे में, पहचान अंधेरे में ही होती रही सही, पहचान अंधेरे में ही होती रही सही, पहचान अंधेरे में ही होती रही सही। खोटे थे जो सिक्के, खोटे थे जो सिक्के वो उजाले में चल गए। और ये शेर समाप्त फरमाएं, होती तो रही शहर में बरसात रात भर, होती तो रही शहर में बरसात रात भर, होती तो रही शहर में बरसात रात भर। फिर कैसे सभी सुबह मकानात जल गए, फिर कैसे सभी सुबह मकानात जल गए। और ये शेर देखिए, अब चांद का किरदार भी कैसा बदल गया, अब चांद का किरदार भी, अब चांद का किरदार भी कैसा बदल गया, अब चांद का किरदार भी कैसा बदल गया। लोगों के बदन चांदनी में भी पिघल गए, अब चांद का किरदार भी कैसा बदल गया, लोगों के बदन चांदनी में भी पिघल गए। और अगला शेर यूं हुआ है, हक अपना कई बार चले मांगने को हम, हक अपना, हक अपना, हक अपना कई बार चले मांगने को हम, हक अपना कई बार चले मांगने को हम। हर बार ही रोटी पे मगर हम बहल गए, हर बार ही रोटी पे मगर हम बहल गए, हर बार ही रोटी पे मगर हम बहल गए। क्या तुमसे भी उम्मीद जमाने की हो नयन, क्या तुमसे भी उम्मीद, क्या तुमसे भी उम्मीद जमाने की हो नयन, क्या तुमसे भी उम्मीद जमाने की हो नयन। तुम भी तो पुराने बने सांचे में ढल गए, तुम भी तो पुराने बने सांचे में ढल गए,